हाँ, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। रेडी। हाँ हाँ बेहतरीन। हाँ रिलैक्स। नाम क्या है आपका? आफ्ताब अहमद। क्या क्या प्रॉब्लम थी? में बहुत ज़्यादा दर्द थी, कंधा और गर्दन, सर, सारे में। जी, कब से था ये दिक्कत? ये 25 दिन से। आप आए, कायरो कराए अभी, जी, तब में और अब में कुछ अंतर लग रहा है आपको? बहुत अंतर है। तो ट्रीटमेंट सही हुआ आपका? जी, ये जी, ट्रीटमेंट अच्छा लग रहा है आपको? बेस्ट है।